लें जी, इस वीडियो में हम बर्ड्स यानी परिंदों से मुतालिक स्पोकन इंग्लिश में इस्तेमाल होने वाले 3 दिलचस्प मुहावरे सीखेंगे। ईट लाइक अ बर्ड, इससे मुराद ये है कि एक परिंदे की तरह बहुत थोड़ा खाना। जैसे ही ईट्स लाइक अ बर्ड, कि वो एक परिंदे की तरह बहुत कम खाता है। एज़ फ्री एज़ अ बर्ड, एक परिंदे की तरह आज़ाद। एक ऐसे शख्स के लिए बोलते हैं जो मुश्किलात या परेशानियों से बिल्कुल आज़ाद हो। अ लिटिल बर्ड टोल्ड मी, ये तब इस्तेमाल होता है जब आप किसी को ये कह रहे हो कि किसी ने तो मुझे बताया, यानी आप किसी राज को बताने वाले की शनाख्त ना बताना चाहते हो।